आपके पास डिस्ट्रैक्शंस हैं, डिमोटिवेशन है, टाइम टेबल नहीं है, टाइम मैनेजमेंट नहीं है, बहुत सारी चीजें नहीं है, कौन करेगा? आप ही को करनी है। उस दिन को याद करो जिस दिन तुम्हारा ना पेपर अच्छा नहीं हुआ था और तुम्हें कैसी फीलिंग आ रही थी, क्या लग रहा था? ये सब खराब हो गया, आप सब मुझे ऐसा बोल रहे हैं, अब मैं क्या करूंगा? आई एम गुड फॉर नथिंग। रिमेंबर दैट डे एंड देन रिमेंबर नाउ कि यू हैव मेड दिस डिसीजन कि मैं वापस से तैयारी करूंगा। कैसे आ सकता है डिस्ट्रैक्शन? हाउ? आपने अगर बेटा इतना बड़ा डिसीजन लिया है ना कि मुझे करना है, तो मेहनत करनी पड़ेगी, डिस्ट्रैक्शंस को हटाना पड़ेगा, तभी आप उस चीज को अचीव कर पाएंगे।